हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। और बताइए कैसे हैं आप सब। तो देखिए, काफी सारे चैलेंजेस करने के बाद ना मेरे एक वाईटी पे, मतलब मेरे चैनल पे एक मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड आते हैं, एसबीएम जी। उन्होंने मुझे एक चैलेंज किया था कि क्या आप 1 लीटर कोल्ड ड्रिंक पी सकते हैं। तो देखिए, आई थिंक उनकी रिक्वेस्ट 10 डेज पुरानी हो चुकी है, बट पता है क्या, जैसे ही उनका कमेंट मैंने रीड किया था ना, तो मेरे दिमाग में जो कोल्ड ड्रिंक की बोतल आई थी ना, वो 1 लीटर वाली नहीं आई थी। तो सबसे फनी बात तो देखिए यही है कि मेरे दिमाग में 1 लीटर वाली नहीं, मतलब ये वाली बोतल नहीं आई थी मेरे दिमाग में जो इससे छोटी होती है ना, 500 ml की, वो वाली बोतल दिमाग में आई थी। तो मुझे लगा था कि चलिए ट्राई कर लेते हैं, हो जाएगा इजीली। मतलब इजीली नहीं होगा क्योंकि 500 ml भी कोल्ड ड्रिंक पीना कोई इजी टास्क नहीं होता है, बट उस टाइम मेरे माइंड में वही आया, तो मैंने सोचा कि चलिए करते हैं। बट जब मैंने अपने बेटे को लेने भेजा ना, और ये वाली बॉटल वो लेके आया, तो एक बार तो देख के ना मेरी हवाइयां ही उड़ गई थी। इतनी बड़ी बॉटल कोई कैसे पिएगा। ये तो चैलेंज स्टार्ट होने से पहले ही हारने वाली बात है। तो एसबीएम जी के चैनल को आप प्लीज चेक कीजिएगा, बहुत अच्छे, बहुत लॉयल फ्रेंड है। देखिए, वीडियोस फुल वॉच करते हैं बिना किसी मतलब चीटिंग के। तो आप प्लीज उनको जरूर विजिट कीजिएगा। रियली रियली जब से वो मेरे चैनल पे आए हैं ना, मेरी हर वीडियो को फुल वॉच किया है, बहुत अच्छे फ्रेंड है। फिर उसके साथ ही जैसे आजकल डकार चैलेंज चल रहा है और हिचकी चैलेंज चल रहा है, तो उसके भी मुझे काफी सारे रिक्वेस्ट आए। तो मैंने सोचा कि चलिए एक ही वीडियो में पूरी करते हैं। जितनों ने भी डकार की, हिचकी की रिक्वेस्ट मेरे से की है, तो देखिए कई बार पता क्या होता है, वैसे हम बोलते हैं कि कोल्ड ड्रिंक पीने से सिर्फ डकारें आती हैं, बट ऐसा नहीं है। कोल्ड ड्रिंक पीने से हिचकियां भी आती हैं, मुझे तो बहुत बार आ जाती हैं। तो आज चलिए इसको पीने का ट्राई करेंगे, हिचकी चैलेंज भी करेंगे, डकार चैलेंज भी करेंगे, और वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है। देखिए, है तो ये बहुत बड़ी बोतल, बट जहां तक पॉसिबल होगा ना, वहां तक मैं ट्राई करूंगी कि कितना मैं इसको फिनिश कर पाती हूँ, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये है लिम्का की बोतल, और ये पूरी तरह से बंद है ना, बंद है ना। तो इसको पहले ओपन करते हैं। पहले तो इसी की आवाज आ रही है ना, देखिए। और कई बार क्या होता है, जब हम इसको ओपन करते हैं ना, बबल्स ऐसे निकल के आते हैं और पूरे हमारे कपड़े वगैरह भी गिर जाते हैं, है ना। थैंक गॉड आज ऐसा नहीं हुआ, है ना। और यार, इतनी बड़ी बॉटल अगर मैं पी जाऊंगी तो मतलब क्या बताऊंगा मैं आपको, क्या बोलूं मैं अपने आप को, मतलब अ, तो इतनी बड़ी बोतल को मुंह लगा के नहीं पियेंगे, ऐसे सीधा हम ग्लास में ट्राई करेंगे, ठीक है ना। तो ग्लास में आपके सामने डालूंगी, कोई चीटिंग नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। और इसको लगा देते हैं ढक्कन, और इसको अपने पास ही रख लेती हूँ मैं, ठीक है ना। स्टार्ट करते हैं। आवाज सुनाई दे रही है। पता है क्या होता है, मुझे तो ना कोल्ड ड्रिंक, जैसे कोई भी वैसा फूड खाते हैं ना, जैसे फास्ट फूड खाते हैं, छोले भटूरे खाती हूँ ना, तो मैं कोल्ड ड्रिंक जरूर पीती हूँ, क्योंकि ना उससे एकदम से समझ नहीं आता है कि हमने ऐसा कुछ खाया है। और अब इसको ना थोड़ा जल्दी जल्दी पीते हैं, ठीक है ना।
नाक में से भी आती है, गले में से तो आती है, और देखिए वैसे जब डकार आती है तो ओपन में डकार देना अच्छी बात नहीं होती है, पर ऐसे हम करते हैं, मतलब छुप के। बट आज देखिए वीडियो में टाइम टाइम की बात है ना। और एकदम से ना ठंडी भी है, जैसे ठंडी कोल्ड ड्रिंक है तो ना। अभी और डालते हैं, और मेरे घर में देखने वाले कहेंगे ये पागल हो गई है। और किसी किसी की डकारें कितनी मतलब ना आवाज वाली होती हैं। कोई कोई जब डकार मारता है तो कितनी तेज आवाजें आती हैं, है ना। और मेरी जैसे मेरी क्या होता है कि बिल्कुल जैसे, हाँ मेरे नाक में भी खुजली होने लगी है। मतलब ना ऐसे हवा निकलती है, मतलब वो ऐसे किसी की देखा जैसे गड़ करके आवाज आती है, वो चीज शुक्र है मेरे साथ नहीं होती है। तो चलिए और किसी ने मुझे कमेंट में बोला था कि आप ना मतलब 22 से 25 मिनट का वीडियो बनाइए डकार मारते हुए, तो 22 से 25 मिनट का वीडियो कौन देखेगा। मुझे सच्ची में ये समझ में नहीं आई है। वैसे ये वीडियो भी थोड़ा सा लंबा ही होने वाला है, और मैं कोई चीटिंग नहीं कर रही हूँ। देखिए आप कोल्ड ड्रिंक की बोतल मेरे पास ही रखी है, ग्लास भी आपके सामने ही रखा है, तो एसबीएम जी देख लीजिएगा। नो चीटिंग, चाहे हार भी जाऊं बट चीटिंग नहीं करूंगी। देखो अब आ रही है ना, और आवाजें आप प्लीज ध्यान से सुनिएगा। वैसे तो मेरे आसपास शोर नहीं है, बट थोड़ा बहुत तो देखिए आस पड़ोस में शोर हो ही जाता है, ठीक ना। आ रही है ना। और एक जो हमारे घर में नीचे रहते हैं ना, इनको मेरे वीडियो के टाइम पे ही शोर करना होता है हमेशा। बोलते भी इतना तेज है, और आधा लीटर तो मैंने खत्म कर दिया यार। ऐसी बात नहीं है, देखिए 2 ग्लास कोल्ड ड्रिंक लगातार पीना भी कोई छोटी बात नहीं होती है। तो आप समझ लीजिएगा कि मैंने ना ये चैलेंज जीत ही लिया है। हारा हुआ मत सोचिएगा। और 1 लीटर तो बहुत ज्यादा होती है। और जिसका डकार चैलेंज था वो भी देखिए चैलेंज के चक्कर में कितनी सारी कोल्ड ड्रिंक मैं पी रही हूँ। और आजकल वैसे बोलते हैं ना बाहर की चीज नहीं यूज करनी चाहिए, कोल्ड ड्रिंक नहीं पीनी चाहिए, बट देखिए वही तो टाइम टाइम की बात है। ऐसे ना सीटी सी निकलती है, कई बार डकार नहीं आती है, ऐसे हवा सी आती है और सीटी सी बजती है। बताइएगा किस किस के साथ ऐसा होता है, ठीक है। देखा, मैं आपको बोल रही थी ना
मुझे कोल्ड ड्रिंक जैसे ज्यादा पी जाए ना, और अब तो ये मान के चलिए ये मैं बॉटल को मुंह लगा के नहीं पी रही हूँ, अगर मैं ये बॉटल को मुंह लगा के पीती ना तो मुझे हिचकियां और डकारें ऐसे आती ना, ऐसे फास्ट फास्ट करके आती। अभी तो क्लास में थोड़ी सी जो इसकी गैस होती है ना वो निकल जाती है। और अगर इस वाली वीडियो को अच्छा सा रिस्पॉन्स मिलेगा ना तो डायरेक्ट बॉटल से आपको हिचकी और डकार वाला चैलेंज करके दिखाएंगे, ठीक है। देखो शुरू हो गई ना। पीते हैं इसको, ठीक है। और कुछ चीजें कितनी नेचुरल होती है ना, जैसे अब देखिए डकार आ रही है ना और हिचकी आ रही है, वहां हैंड्स हमारे नेचुरल ही मतलब क्यों जाते हैं ऐसे। बेटा चुप हो जाओ। और कोल्ड ड्रिंक पीने से हिचकी किस किस को आती है वो भी प्लीज आप कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। इसको फिनिश करते हैं। और अब मतलब ना ओवर हो गई है, अब इससे ज्यादा मेरे पेट में नहीं जाएगी। मेरा गला ना यहाँ तक पूरा फुल हो गया है कोल्ड ड्रिंक से, तो ये फिनिश करते हैं पहले। देखिए नाक बिल्कुल बंद हो गई है और हिचकियां भी आ रही है और डकारें भी आ रही हैं, और साथ में ना मतलब यहाँ से ना ये ऐसे करके ये चीज मेरे को पता है, ऐसे पता है आपने कभी नोटिस किया होगा जब ज्यादा खा पी लेते हैं ना तो हमें फील होता है यहाँ से लेके और यहाँ मेरे बैली बटन तक ना पूरा फुल हो गया है। अगर अब मैंने एक घोट भी अगर इसका लिया ना, एक सिप भी लिया तो फिर सारा और अब ये तो था वीडियो में, अब इसके बाद मेरी हालत ना मतलब खराब होने वाली है, तो मान जाओ हनी। इसको हटा के दिखाते हैं, ठीक है, कि कितना चैलेंज जीतता है, ठीक है। देखिए बाल टूट के चिपक गया है। कॉमेडी वीडियोस हो जाती है। तो देखिए हाफ लीटर तो हाफ के हाफ से ज्यादा इतनी मैंने फिनिश कर दी है, इतनी इसमें बची है। मतलब आप मान के चलो 3 ग्लासेस ऑफ कोल्ड ड्रिंक मैंने पी ली है। तो बताइएगा आपको ये चैलेंज कैसा लगा। और अब लगातार मुझे ये चीजें होने वाली हैं और थोड़ी देर में शायद मुझे स्नीजिंग भी शुरू हो जाएगी, क्योंकि ठंडी ठंडी इतनी सारी कोल्ड ड्रिंक पी ली है। तो बताइएगा आपको ये चैलेंज कैसा लगा। और एसबीएम जी आप बताइएगा कि आपकी रिक्वेस्ट मतलब आपके हिसाब से ये हारी के जीती मैं, बिकॉज मेरे हिसाब से तो मैं जीत गई हूँ, क्योंकि इतनी सारी कोल्ड ड्रिंक पीना मेरे लिए नॉर्मल बात नहीं है। तो अगर आपको चैलेंज अच्छा लगा हो तो आप प्लीज वीडियो को
लाइक शेयर कर दीजिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा। इसी के साथ मिलेंगे आपको नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।